किचन में जैसे ही गुनगुनाते हुए गई तो सासू माँ खीरा छील रही थी। बोली चढ़ा दो कढ़ाई, आज तुम्हें खीरे से बनी एक रेसिपी बनाकर खिलाऊंगी। खीरे की सब्जी, वो भी भरवा। बोली अगर कुछ नया करना है तो हमें खुद आविष्कार करना पड़ेगा। Oh my चढ़ा दी God. कढ़ाई ये कहते हुए आज खीरा तेरे साथ होने वाला है बहुत बड़ा मजाक। खीरा जी हो जाओ रेडी, सब तो तुम्हें कच्चा खाना पसंद करते हैं लेकिन आज हम पका रहे हैं। ओ तेरी ये तो उल्टा गिर गया। बहू तुमसे भी कोई काम सीधा नहीं होता। देखिए खीरे में मसाला भर के हमने कर लिया है शैलो फ्राई और तैयार है हमारी खीरे से बनी है स्टफ। सच बोलूं तो कच्चे खीरे में भी ये वाला मसाला भरकर खाओगे तो खूब मजा आएगा।